मनारा हमेशा मेरे को बोलती है कि मैंने उसे हर्ट किया है, लेकिन वो हर्ट के आगे ईगो लगाना भूल जाती है। अरुण भाई को रोस्ट नहीं करूंगा क्योंकि बैंगन जब रोस्ट होता है तो उसका भरता बन जाता है और भरता मेरे को पसंद नहीं है। मनारा को विक्की भाई बोलते हमारी पतंग है, तो आई अग्री, क्योंकि जब तक कोई डोर ना हो किसी के हाथ में मनारा डायरेक्शन नहीं लेती। जैसे आप डायरेक्शन ले रहे हैं। मेरा टाइम है, पोलाइट वे। और बट मैं इस चीज से अग्री भी करता हूँ कि हाँ मनारा पतंग हो सकती है, क्योंकि जिस रुख में हवा जाती है उस हवा में वो जाती है उसी रुख में। बाकी मनारा से लास्ट में ये रोस्ट नहीं है, बट एक चीज लास्ट में बोलना चाहूंगा, गेट ओवर मी।